हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने कभी पैसों की बारिश के बारे में सुना है? हम सब ने पानी की बारिश तो देखी है, लेकिन पैसों की बारिश 2015 में कुवैत सिटी में लगभग 2 से 3 मिलियन दिरहम, जो इंडियन रुपीस में भी 6 करोड़ रुपए होते हैं, आसमान से ये पैसों की बारिश कुछ मिनट के लिए हुआ था। लेकिन बात यह कि आखिर ये मनी आसमान में कैसे आई, ये किसी को अभी तक पता नहीं। कुछ लोग बोलते हैं ट्रैफिक को रोकने के लिए ये किया गया था। आपको क्या लगता है इसके बारे में? कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप भी चाहते हैं आप अपने सिटी में पैसों की बारिश हो तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें।